हाय गाइस, तो आज मैं आई हूँ और मैं और मेरी बहन हम दोनों आए हैं अपनी फूफी के घर। तो हम लोग यहाँ पे पहुँचे और यहाँ पे पहुँचते ही हमने खाई थी ये बहुत ही बढ़िया सी तहारी, चाइनीज़ तहारी कह लो इसे। इसमें कॉर्न भी थे, चिकन भी था, आलू भी थी, काफ़ी सारी चीज़ें थी। तो ये चाइनीज़ तहारी खा के मज़ा आ गया था। फिर हम लोग काफ़ी इन्जॉय करा, ज़्यादा कुछ मैं रिकॉर्ड नहीं कर पाई। फिर अगले दिन हमने उठ के चाय पी ली थी, ठीक है, नाश्ता कर लिया था, वो भी रिकॉर्ड नहीं कर पाई थी मैं। फिर मैंने लंच में खाई थी अगैन वही चिकन चाइनीज़ वाली तहारी, मुझे काफ़ी अच्छी लगी थी। तो मैंने सोचा कि मैं वही खाती हूँ, तो मैंने वही ओवन में गर्म करा और ज़बरदस्त चीज़ को एंजॉय करा था, ठीक है। फिर शाम में ना मैं और मेरी कज़िन हम लोग मतलब तीनों ही कहीं बाहर निकल गए थे कुछ शॉपिंग करने, तो हमने वहाँ जाके चाउमीन खा लिया था। फिर उसके बाद हमने शिकंजी पी ली थी, शिकंजी नहीं लेमन सोडा बोलते हैं इसको वैसे, हाँ, तो वो पी ली थी। उसके बाद फिर घर पे आके राजमा चावल बनाने का ऑर्डर दिया था मैंने, क्योंकि मुझे राजमा बहुत पसंद है। तो मैंने बोला था पप्पी से कि राजमा चावल बनाओ, तो मेरी डिमांड पे बन गए थे और यही डिनर किया। एंड या ओके बाय।